हेलो फ्रेंड्स, या वेलकम माय यूट्यूब चैनल। आज हमारा हिंदी टाइपिंग सीखने का डे 3 है। सो फ्रेंड्स, मैंने आपको होम रो के वर्ड्स बताए थे। डे 2 में आपने प्रैक्टिस की होगी। ओके, सो आज हम ये शिफ्टिंग की का यूज़ करना सीखेंगे। देखो, आप लेफ़्ट साइड में भी ये शिफ्ट की है एंड राइट साइड में भी शिफ्ट की है। तो आज हम शिफ्ट की का यूज़ करना सीखेंगे कि शिफ्ट की दबाकर कौन सा अक्षर बनता है। हमारी फिंगर्स वहीं रखी रहेंगी, ASDF स्पेस पर ये थंब रहता है एंड सेमीकोलन LKJ GHC से प्रेस करते हैं एंड ये रिलेटेड फिंगर से डबल इन्वर्टेड कॉमा को भी प्रेस करते हैं। ये वाली की को इस फिंगर से प्रेस करते हैं। ओके, सो हम शिफ्ट का यूज़ करना सीखेंगे एंड इससे कौन से वर्ड्स बनते हैं हमारे। तो हम अगर शिफ्ट के साथ अगर राइट साइड में अगर आपको लेफ़्ट साइड की कीज़ दबानी है तो राइट साइड की शिफ्ट की दबानी होगी इस वाली से। ये ऐसा नहीं है जैसा कि आप इधर की वर्ड्स दबा रहे हो एंड इसी को शिफ्ट की प्रेस कर रहे हो, ऐसा नहीं। अगर राइट साइड की दबानी है तो आपको लेफ़्ट साइड की शिफ्ट की दबानी है एंड लेफ़्ट साइड के ये आपको अल्फ़ाबेट्स यूज़ करने हैं तो एंड राइट साइड की आपको शिफ्ट की प्रेस करनी है। तो हम प्रैक्टिस करते हैं। तो आप इधर वाली से इधर वाली को शिफ्ट दबाइए, शिफ्ट दबा के ए। अपने डॉक्यूमेंट से नोट पैड वर्ड में MS वर्ड में कुछ में जाकर आप कृति देव का फॉन्ट्स यूज करें। मैं यहाँ पर डाल लेता हूँ कृति देव 040 वाइड। हम स्टार्ट करते हैं। तो शिफ्ट की इधर से प्रेस करेंगे एंड ए को प्रेस जब हम करते हैं तो ये विराम लग जाता है, हमारा विराम। जो हमारा टॉपिक ख़त्म होता है हम विराम लगाते हैं ना, देखिए जो हमारा इंग्लिश में फुल स्टॉप कहते हैं। देखिए आप, मैं शिफ्ट की को प्रेस कर रहा हूँ एंड ए को प्रेस कर रहा हूँ, आप देख रहे होंगे विराम बन रहा है इससे। और शिफ्ट की दबा करके एस प्रेस करोगे तो एक ही मात्रा बनेगी, बड़ी एक ही मात्रा, डबल मात्रा बनेगी, देख लो। एंड अगर शिफ्ट के साथ आप डी प्रेस करोगे तो आधा का कबूतर बनता है, आधा का कबूतर बनता है। एंड शिफ्ट के साथ एफ प्रेस करोगे तो आधा था थर्मस बनता है। क्या बन रहा है? आधा था थर्मस। एंड शिफ्ट के साथ जी को प्रेस करोगे तो ला होता है, आधा इसको ला बोलते हैं इस वर्ड्स को, ठीक है ना। एंड अब इधर से ट्राई करते हैं राइट साइड से। अब राइट साइड की हमको ये अल्फ़ाबेट्स दबाने हैं तो लेफ़्ट साइड की शिफ्ट की को प्रेस करेंगे हम, ना कि ये नहीं है कि बल्कि इसी को प्रेस करें शिफ्ट की को एंड इसको ऐसे दबा दें, ऐसे नहीं करना। तो हम इधर से ये शिफ्ट की प्रेस करेंगे एंड इधर से वर्ड्स। तो डबल इन्वर्टेड कॉमा से हमारा बनता है आधा सा, देख सकते हो आप, आधा सा बन रहा है डबल इन्वर्टेड कॉमा से आधा सा। एंड हमारा बनेगा सेमीकोलन से शिफ्ट प्रेस करके, एंड आप शिफ्ट प्रेस करोगे सेमीकोलन दबाओगे तो रू बनेगा। रू जैसे कि हम लिखते हैं, ऐसे ही हमें लिखना है कोई, जैसे गुरु लिखना है तो हम इसकी जगह ऐसे आर नहीं र नहीं बनाएंगे, ऐसे मात्रा नहीं तो कहाँ लग रही है, इसकी जगह ऐसे लिखेंगे गुरु। शिफ्ट की प्रेस करके एंड सेमीकोलन से हमारा बनना शिफ्ट सेमीकोलन से गुरु, मतलब रू बन रहा है, रू। एंड आप शिफ्ट के साथ एल प्रेस करोगे तो आधा सा बनेगा, शिफ्ट के साथ एल प्रेस करोगे तो मैं एल प्रेस कर रहा हूँ एंड शिफ्ट के साथ के प्रेस करोगे तो क्या नहीं बनेगा। एंड शिफ्ट के साथ जे प्रेस करोगे तो श्र बनेगा, श्र। एंड शिफ्ट के साथ एच प्रेस करोगे तो आधा भावट्टी बनता है, आधा भावट्टी। मैं आपको ये सारे वर्ड्स बता चुका हूँ कि आपको कैसे यूज़ करने हैं। एंड अगर आपको लेफ़्ट साइड की ये वाली की दबानी है तो राइट साइड की शिफ्ट को प्रेस करेंगे एंड राइट साइड की दबानी है आपको तो लेफ़्ट साइड की शिफ्ट की को प्रेस करेंगे इस वाली उंगली से, ठीक। तो हम दोबारा प्रैक्टिस करते हैं। तो हमारा शिफ्ट के साथ देखो ये दबा रहे हैं तो आगा डंडा आ रहा है, और शिफ्ट के साथ एस, तो ये हमारे इधर के वर्ड्स हो गए।
लेफ्ट साइड एंड राइट साइड की सेमी डबल इन्वर्टेड कॉमा सेमी कॉलन एंड L K J H, ये हमारे वर्ड्स हैं, आपको याद करने होंगे एंड आप ट्राई प्रैक्टिस करते रहिएगा। सो आप जब भी टाइपिंग करें तो आपको मन में याद रखना है कि मैं किस उंगली को कौन सा वर्ड प्रेस कर रहा हूँ एंड इस वर्ड से कौन सा वर्ड बन रहा है मेरा। जैसे कि मैं प्रेस कर रहा हूँ के से हमारा आ का टंडा बनता है, ओनली के सिंपल से। तो मैंने कल आपको बताए थे कुछ वर्ड्स, मतलब डे 1 में बताया था मैंने विदाउट शिफ्टिंग बताए थे ASDF, इससे बनेगा छोटी ए की मात्रा वो अंगी बिंदी एंड छोटी ए की मात्रा एंड का कबूतर एंड छोटी ई की मात्रा, और इससे बनता है हाहल एंड इस पे साथ है इधर से डबल इन्वर्टेड कॉमा शाह और शाह बनता है, फिर सेमी कॉलन, फिर L K J H, ये बन गया हमारा शशारी। ये हमारी विदाउट शिफ्टिंग थी एंड आज मैंने आपको सिखाया था शिफ्टिंग वाला कि आपको शिफ्टिंग कैसे कहाँ रखनी है। सो आपके ये कुछ वर्ड्स थे। ओके, सो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए एंड इस चैनल पर पहली बार आए तो लाइक एंड कमेंट एंड इस चैनल पर पहली बार आए हों तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।